मैं सिर्फ कुछ मिनटों के लिए प्यास बुझाता हूँ, लेकिन सैकड़ों साल तक मिट्टी में पड़ा रहता हूँ। मेरी कहानी छोटी है, लेकिन निशान बहुत लंबा छोड़ जाता हूँ। मुझे एक घूंट के बाद ही किनारे कर दिया जाता है। मेरी पूरी जिंदगी कुछ मिनटों में खत्म हो जाती है, लेकिन खत्म मैं नहीं होता, बस रूप बदलता हूँ। मैं जीवन देता हूँ, ठंडक देता हूँ, संतुलन बनाता हूँ, लेकिन अब मेरे अंदर कचरा तैरता है। हर लहर के साथ प्लास्टिक भी बहता है। मैं समुद्र में जन्म लेता हूँ और यहीं जीता हूँ, लेकिन अब खाना और कचरा अलग करना मुश्किल हो गया है। कभी गलती से निगल लेता हूँ, कभी उसमें उलझ जाता हूँ। मेरी दुनिया बदल रही है और वजह साफ दिखाई देती है।